अब नीचे वाला पैर सीधा करो बेटा, एक बार थोड़ा थोड़ा बाहर आ जाओ, बस। अब ढीला थे, हाँ, जैसे यहाँ पे दर्द है इस पॉइंट पे। अब एक बार नीचे वाला पैर सीधा करो, नीचे वाला पैर सीधा करो, बस। इसका हम जॉइंट की खाली रेंज बढ़ा रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, बस। एकदम लंबी सांसें लेनी है, बॉडी को टाइट मत रखना, बस। इसको हाँ पकड़ लो, बस बेटा। एक, अब लंबी सांसें लो, छोड़ो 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 छोड़ो, बॉडी टाइट मत करो, बस। 1 2, बस। वो जो आवाज आया ना, जस्ट जॉइंट को खोला है इस वजह से। अब उस साइड घूम जाओ, तो उस साइड बस। ये तो क्या है, ये स्पेस खुल जाए, बस। अब सीधा करो पैर, डन। हाँ, हाँ, बस। अब एकदम ढीला छोड़ दो बॉडी को, बस। 1, अब लंबी सांसें लो, छोड़ो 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 छोड़ो, एक, बस। लास्ट, बस, है ना। तो ये फोन ले लो ना, फोन ले लो, लोअर बैक पकड़ाता है ना, तो ये सब भी टाइट होने लगता है। अब एक ढीला छोड़ो, बस। अब लंबी सांसें लो, छोड़ो छोड़ो, बस। एक बार और छोड़ दो, बस। 1 मोर, छोड़ो छोड़ो, नहीं कुछ होगा, हाँ करो, बस। दिया छोड़ो छोड़ो, बस, बस। इसको है ना हीट लगा दो खाली, स्मॉल आई उस साइड में 1 2 અહીં આવી જાય આના પર જામ এটা કેન થોડું સીધું મારા થાય और सिग्नल मारता है, सुई जा आम नहीं, पेट पर કમર અહીંયા રાખો તમારી, आम आम हमारे તારી કમર એમના થાઈસ ઉપર રાખી દે, માથું આ સાઈડ, હા માથું આ સાઈડ, बस। એમના ઉપર સુઈ જા, હા હા हाँ, बच्चा बच्चा, बस। नहीं नहीं सुई जा, सुई जा, हाँ, बस। ओके हमको हाँ, आने पॉक्स से कर जा, जस्ट 1 2, take a deep breath, बराबर, और मैं बस 1 2 and 1 2, लंबी सांस, छोड़ो, बराबर।